हेलो किड्स, लाइक एंड सब्सक्राइब फॉर मोर वीडियोस। ये देखो बच्चों, ये है इगुआना। हिंदी में इसे इगुआना कहते हैं। इगुआना पेड़ों पर चढ़ना पसंद करता है। इगुआना पत्तियां और फल खाता है। ये देखो बच्चों, ये है ब्लू टंग स्किन। हिंदी में इसे नीली जीभ वाला स्किंक कहते हैं। ये अपनी नीली जीभ दिखाकर डराता है। ये कीड़े और फल खाता है। ये देखो बच्चों, ये है फ्लाइंग लार्ज। हिंदी में इसे उड़ने वाली छिपकली कहते हैं। ये अपने पंख जैसे चमड़े से पेड़ों के बीच ग्लाइड करती है। ये कीड़े खाती है। ये देखो बच्चों, ये है मॉनिटर लार्ज। हिंदी में इसे गोहो कहते हैं। गोहो बहुत बड़ा और ताकतवर होता है। गोहो जमीन और पेड़ दोनों पर चल सकता है। ये देखो बच्चों, ये है कोमोडो ड्रैगन। हिंदी में इसे कोमोडो ड्रैगन कहते हैं। कोमोडो ड्रैगन दुनिया की सबसे बड़ी छिपकली है। कोमोडो ड्रैगन मांस खाता है। मजा आ रहा है ना बच्चों? तो चलो जल्दी जल्दी लाइक कर दो। ये देखो बच्चों, ये है किंग कोबरा। हिंदी में इसे राजा कोबरा कहते हैं। राजा कोबरा बहुत लंबा और जहरीला सांप है। राजा कोबरा अपने क्षेत्र की रक्षा करता है। ये देखो बच्चों, ये है ऑलिगेटर। हिंदी में इसे एलिगेटर कहते हैं। एलिगेटर नदी और झीलों में रहता है। एलिगेटर लंबा और भारी जानवर है। ये देखो बच्चों, ये है कोबरा। हिंदी में इसे कोबरा कहते हैं। कोबरा अपनी हूड फैलाकर डर दिखाता है। कोबरा जहरीला सांप है। ये देखो बच्चों, ये है रैट स्नेक। हिंदी में इसे चूहे का सांप कहते हैं। चूहे का सांप छोटे जानवरों का शिकार करता है। चूहे का सांप आमतौर पर पेड़ और जमीन पर रहता है। ये देखो बच्चों, ये है इंडियन क्रेट। हिंदी में इसे करैत सांप कहते हैं। करैत रात में शिकार करता है। करैत जहरीला सांप है। तो प्यारे बच्चों, आज हमने इतना सीखा। अब अगली वीडियो में और मजेदार बातें करेंगे। अगर मजा आया हो तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे दोस्त बनो।